तो हे गाइस, कैसे हो आप सब लोग। क्या आपको लगता है कि स्पेस में धमाकों की आवाज़ आती होगी? बिल्कुल नहीं। स्पेस एक कंप्लीट वैक्यूम स्पेस है, जिसका मतलब है कि वहाँ पर कुछ भी बोलेंगे या फिर कुछ भी कहेंगे या फिर कितना भी ज़ोर से चिल्लाएंगे, वहाँ पर कोई भी आवाज़ आपको सुनाई नहीं देगी। आप अंतरिक्ष में चाहे कितना भी चिल्लाए, आपके पास खड़ा इंसान आपको सुन तक नहीं पाएगा। अगर आपको ये वीडियो और ये फैक्ट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना।